हेलो गाइस। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है कि आपका डेस्कटॉप ऑन हो रहा है लेकिन आपका सीपीयू ऑन नहीं हो रहा, या फिर इसका उल्टा कि आपका सीपीयू तो ऑन हो जा रहा है लेकिन आपका डेस्कटॉप ऑन नहीं हो पा रहा, ठीक है। ऑन मतलब वहाँ पर लाइट ब्लिंक कर ही नहीं पा रही, ठीक है। तो उस केस में आप पहले तो आप ये कर सकते हैं कि आप अपना सीपीयू कैबिनेट बॉक्स खोल के उसकी रैम को साफ़ कर सकते हैं, या फिर थोड़े बहुत प्लग को हिला उला के, या फिर उनको ठीक से प्रेस करके एक बार चेक कर सकते हैं, ठीक है। पहले काम तो आप ये कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात, अगर आप उसके बाद भी क्या बोलते हैं, आपका सीपीयू अगर सीपीयू आपका ऑन हो रहा है लेकिन आपका डिस्प्ले नहीं आ रहा है आपका मॉनिटर पे, तो आप क्या कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि सीपीयू और मॉनिटर पे दोनों पे अपना पावर केबल होती है अलग अलग, ठीक है। हमेशा अलग पावर केबल होती है। ये देखिए, ये है सीपीयू की पावर केबल, और यहाँ पर आप देखेंगे ये रहा मॉनिटर की पावर केबल, ठीक है। ये वीजीए केबल है, ये वीजीए केबल है, ठीक है, ठीक है। तो आप करिए क्या, पहले इन पावर केबल को दोनों को निकालिए। पहले आप चेक करिए, ऑन करके दिखाता हूँ आपको मैं। ये मैंने अपना यूपीएस ऑन किया, ये मैंने अपना सीपीयू ऑन किया। तो देखिए आप, यहाँ मेरा सीपीयू ऑन हो रहा है मेरा, लेकिन मेरा क्या बोलते हैं डेस्कटॉप ऑन नहीं हो पा रहा, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या करिए आप, दोनों के दोनों पावर केबल को पहले यूपीएस को ऑफ करिए और दोनों दोनों पावर केबल को बाहर निकालिए, ठीक है, ठीक है। तो मैं इनको बाहर निकाल रहा हूँ अब। ये मैंने बाहर निकाला इसको। अब करिए क्या, इस पावर केबल को चेंज कर लीजिए, मतलब जो सीपीयू की पावर केबल थी उसको मॉनिटर पर लगाइए, और मॉनिटर की पावर केबल जो थी उसे सीपीयू पर लगाइए, ठीक है। तो ये इसको मैं चेंज करके यहाँ पर लगा रहा हूँ, इसको मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ। अब वापस में क्या बोलते हैं स्विच ऑन कर रहा हूँ। स्विच ऑन तो है पहले से। अब मैं यूपीएस ऑन करूँगा फिर से। अब देखिए, अब देखिए इस केस में देखिए, अब देखिए मेरा लैपटॉप तो मेरा मतलब डेस्कटॉप तो ऑन हो रहा है, लेकिन मेरा क्या बोलते हैं सीपीयू ऑन नहीं हो पा रहा, ठीक है। तो इस चीज़ से क्या पता चलता है आपको, इस चीज़ से आपको पता चलता है कि आपके कंप्यूटर में और कहीं फॉल्ट नहीं है। आपकी जो फॉल्ट है वो है पावर केबल में, ठीक है। तो आपकी जो जो पावर केबल आपके क्या बोलते हैं मॉनिटर से अटैच थी, वो पावर केबल ख़राब हो रखी है, आपको उसको चेंज कराना पड़ेगा, ठीक है। तो बस इतना चेंज करा लीजिए और आपका सही हो जाएगा। थैंक यू।